नमस्कार दोस्तों। हम आशा करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और हमारी इससे पहले की क्लास का आनंद लिए होंगे। और आज हम एक बार पुनः फिर से सर्कुलेटरी सिस्टम पर ही बात करेंगे। उसी के कुछ पार्ट्स हैं, कुछ और उसके बारे में हम आज जानकारी लेने की कोशिश करेंगे और आशा करते हैं कि आप सभी लोग हमारा सहयोग करेंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं, हमने बताया सर्कुलेटरी सिस्टम या परिसंचरण तंत्र क्या होता है और कैसे रक्त शुद्ध होता है, कैसे लंग्स को जाता है, लंग्स के माध्यम से कैसे हार्ट में और पूरा रोटेशन उसका होता है, किस तरीके से होता है। तो सारी बातों पर हमने चर्चा की थी उस दिन। अगर आप हमारी पहले की क्लास देखेंगे पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 में, तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि हमारे हार्ट में कैसे अशुद्ध रक्त आता है और कैसे वह शुद्ध होकर के पुनः हार्ट में आकर और अorta के माध्यम से पूरी बॉडी में चला जाता है। तो इन सब बातों पर हमने चर्चा की थी और आज हम बात करेंगे हार्ट साउंड की। किसकी बात करेंगे? हार्ट साउंड की। ठीक है, सभी लोग आपको पता भी होगा कि बहुत ही नॉर्मल पॉइंट है हार्ट साउंड, हृदय ध्वनि। हृदय ध्वनि, हार्ट साउंड क्या होता है और हृदय ध्वनि क्या होती है, बहुत ही नॉर्मल। हमारे दैनिक जीवन में इन सब बातों को हम अक्सर उपयोग में लाया करते हैं। जैसे हम बात करें अगर हार्ट साउंड की, तो आप कभी भी डॉक्टर के पास जाते होंगे और अगर वो आपका हार्ट साउंड के बारे में अगर वो पता लगाता है तो उसके पास एक इक्विपमेंट होता है जिसके माध्यम से वो पता लगाता है। तो सबसे पहले हम यही जान लें कि हार्ट साउंड को मापने का यंत्र क्या होता है, हार्ट साउंड को किससे मापा जाता है। ठीक है ना, हार्ट साउंड को किससे मापा जाता है? तो सभी लोग पता है स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप हार्ट साउंड को किससे मापते हैं? स्टेथोस्कोप से मापते हैं। जो आला जिसको हम लोग बोलते हैं अपने आम भाषा में जो है आला, क्या बोलते हैं? आला, मतलब जो गले में डॉक्टर देखे होंगे लटकाए रहते हैं और उसके बाद रख करके ब्लड प्रेशर और कई चीजों के बारे में पता लगाते हैं और जिससे बीट उनको कान में सुनाई पड़ती है। एक इक्विपमेंट होता है कुछ इस तरीके का, सभी ने इसको देखा भी होगा और सुना भी होगा। इस तरीके का कुछ होता है और नीचे इस तरीके से सभी ने देखा होगा इसको। ठीक है ना, तो इस हार्ट साउंड को मापने का यंत्र जो होता है वो क्या होता है? स्टेथोस्कोप होता है। हार्ट साउंड को मापने का यंत्र क्या होता है? स्टेथोस्कोप होता है। हार्ट साउंड किससे मापा जाता है? स्टेथोस्कोप से मापा जाता है। ठीक है ना, तो हार्ट साउंड में क्या होता है कि आपके जब इसमें दो प्रकार की आवाजें निकलती हैं, दो प्रकार का साउंड आता है। वह साउंड जो होता है आपका S1 और S2। S1 और S2। S1 को क्या कहते हैं? लब। S2 को क्या कहते हैं? डब। ठीक है ना, मतलब कि जो हृदय से ध्वनि निकलती है वह लब और डब की ध्वनि निकलती है। कैसे निकलती है? लब और डब, लब और डब की ध्वनि निकलती है। लब और डब की ध्वनि निकलती है। ये किससे निकलती है? हार्ट से। किससे निकलती है? हृदय से। हृदय से जो ध्वनि निकलती है वो दो प्रकार की होती है, S1 और S2। लब और डब, लब और डब। जो आपका लब होता है इसका टाइमिंग जो होता है 0.12 सेकंड होता है। कितना होता है? 0.12 सेकंड। और जो डब होता है इसकी जो टाइमिंग होती है 0.01 सेकंड होती है। 0.01 सेकंड होती है। इसका लब का जो टाइम होता है 0.12 सेकंड होता है और डब का जो टाइम होता है 0.01 सेकंड होता है। कहीं भी पेपर में अगर आ जाता है कि हृदय से निकलने वाली ध्वनि होती है और ऑप्शन में है पहला S1, दूसरा S2, तीसरा दोनों, चौथा कोई नहीं, तो आप टिक कर दीजिए A और B दोनों। लब जो हार्ट से निकलने वाली आवाज होती है वो S1 और S2 दोनों होती है। ठीक है ना, और S1 को क्या कहते हैं? लब कहते हैं और S2 को क्या कहते हैं? डब कहते हैं। डब की टाइमिंग होती है 0.01 सेकंड और लब की टाइमिंग होती है 0.12 सेकंड। ठीक है, उसके बाद अब ये S1 पैदा कब होती है?
मतलब आप भाई आप ये तो सुनना रहे कि S1 और S2 दो आवाजें निकलती है, लेकिन S1 कब निकलती है और S2 कब निकलती है? तो S1 जो होती है आपकी या ट्राइकस्पिड, ट्राइकस्पिड वाल्व, जैसा कि हमने बताया भी था, ट्राइकस्पिड वाल्व और तथा बाइकस्पिड, बाइकस्पिड वाल्व। ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व के ये जो दोनों वाल्व होते हैं जब बंद होता है, क्या होता है कि बंद होने से, के बंद होने से, ठीक है। S1 कब पैदा होती है? ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व जब बंद होता है। जैसा कि आपको पता है, हमने बताया भी था, एक इस तरीके से कुछ चित्र बनाया था, और ये वाला जो वाल्व होता है ये आपका कौन सा वाल्व होता है? ये आपका वाल्व होता है ट्राइकस्पिड। ये कौन सा वाल्व होता है? यहाँ पर आप अगर हमारी पिछली क्लास देखेंगे तो ये चित्र समझ में आएगा। उसमें हमने लिखवाया है कि ट्राइकस्पिड वाल्व जो होता है आपका ये वाला होता है, और ये वाला कौन सा वाल्व होता है? बाइकस्पिड वाल्व। जब ये दोनों वाल्व बंद होते हैं, जब मान लीजिए ये वाल्व है और ये वाल्व जब बंद होगा, मतलब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड जब बंद होगा तब आवाज निकलेगी लब। जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड क्या होगा? बंद होगा, तब आवाज निकलेगी लब। और इसको आप नोट कर लीजिए, जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड बंद होता है तब लब की आवाज आती है। ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व जो होता है जब बंद होता है तो लब की आवाज आती है। हमारे पिछली क्लास देखिए ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व कहां पर होता है, तब आपको समझ में अच्छा आ जाएगा। वो जब बंद होगा तब आपकी लब की आवाज निकलती है या S1 पैदा होती है, जिसका समय 0.12 सेकंड होता है, ठीक है, जिसका समय 0.12 सेकंड होता है। और डब कब निकलती है? या जब अरोटिक और पल्मोनरी वाल्व बंद होता है। ये जो है आपका अरोटिक और पल्मोनरी वाल्व जब बंद होता है तो डब की आवाज आती है, S2 की आवाज आती है। अरोटिक और पल्मोनरी वाल्व हमने ये बताया था आपका, ये तो आपका हो गया, ये तो आपका ट्राइकस्पिड हो गया, ये बाइकस्पिड हो गया। और ऐसे ही कुछ जो है आपका यहां से एक जाता है और एक यहां से जाती है। ये वाला होता है आपका पल्मोनरी वाल्व और ये होता है आपका अरोटिक वाल्व। ये कौन सा होता है? अरोटिक वाल्व। और ये कौन सा होता है? पल्मोनरी वाल्व। आप पिछले वाला चित्र देखिए, सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है। तो जब आपका जो है ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड बंद होगा तो S1 पैदा होगी। जब अरोटिक और पल्मोनरी वाल्व बंद होगा तो S2 पैदा होगी, डब की आवाज आएगी। जब अरोटिक और पल्मोनरी वाल्व बंद होगा तो डब की आवाज आएगी। जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व बंद होगा तो लब की आवाज आएगी, S1 की आवाज आएगी, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपका हार्ड साउंड होता है। तो हार्ट साउंड आपको समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बात करेंगे हार्ट रेट पर। किस पर बात करेंगे? हार्ट रेट। हार्ट रेट यानी कि हृदय दर, हृदय दर, हार्ट रेट या हृदय दर, ठीक है ना। हृदय दर में बहुत ही आसान जो है आपको पता होगा, हम बचपन से पढ़ते हुए चले आ रहे हैं कि 1 मिनट में हमारा हृदय कितनी बार धड़कता है, ठीक है, 72 बार, 72 से 75 बार, ऐसा हम नॉर्मल हमेशा से पढ़ते चले आ रहे हैं। तो ये किस तरीके से होता है? तो सबसे पहले तो हमने बताया कि हार्ट साउंड को मापने का यंत्र स्टेथोस्कोप। ऐसे ही हार्ट रेट को जो मापने का यंत्र होता है उसका नाम लिख लीजिए, रेडियो टेलीमेट्री। क्या होता है? रेडियो टेलीमेट्री। रेडियो टेलीमेट्री, ठीक है ना। ये आपका क्या होता है? यंत्र होता है, रेडियो टेलीमेट्री यंत्र होता है हार्ट रेट मापने का। हार्ट रेट क्या होता है? ये मापने का यंत्र होता है, मापने का यंत्र, मापने का यंत्र होता है रेडियो टेलीमेट्री। हार्ट साउंड स्टेथोस्कोप से मापा जाता है, हार्ट रेट रेडियो टेलीमेट्री से मापा जाता है, ठीक है। हार्ट रेट रेडियो टेलीमेट्री से मापा जाता है, ठीक है ना। तो ऐसे ही आपका पता होगा कि वन कार्डियक साइकिल इक्वल टू
1 बीट, मतलब एक बार में जो हृदय का जो चक्र पूरा होता है उसमें 1 बीट होती है। मतलब कि जैसे मान लीजिए आपका यह हृदय है और कुछ आपका जो है इस प्रकार से ये ब्लड आता है, ऊपर से आया और नीचे से गया और उसके बाद पल्मोनरी के माध्यम से आपका जो है फिर अरोटा के माध्यम से ये आपका बॉडी में चला जाता है। तो ये जो आपका ये जो कार्डियक साइकिल इसका समय जो पूरा होता है ये एक साइकिल होता है। क्या होता है? एक साइकिल होता है। एक साइकिल में जो एक कार्डियक साइकिल का होता है वो 1 बीट में कंप्लीट हो जाता है। एक कार्डियक साइकिल 1 बीट में कंप्लीट हो जाता है, ठीक है ना। एक कार्डियक साइकिल जो होता है 1 बीट में, एक कार्डियक साइकिल 1 बीट में कंप्लीट हो जाता है। एक कार्डियक साइकिल मतलब 1 बीट में कंप्लीट हो जाता है। ये हृदय है और हृदय की जो है 1 बीट में ये इस प्रकार से संकुचन हुआ और शिथिलन हुआ। 1 बीट में जो रक्त की मात्रा निकल रही है वह जो है आपकी एक कार्डियक साइकिल कहलाती है। 1 बीट मतलब एक कार्डियक साइकिल, एक कार्डियक साइकिल इक्वल टू 1 बीट, ऐसे आप याद कर लीजिए। उसके बाद जो कार्डियक साइकिल होता है इसका जो समय होता है, कार्डियक साइकिल का जो समय होता है ये आपका 0.8 सेकंड होता है। कार्डियक साइकिल का समय कितना होता है? 0.8 सेकंड, 0.8 सेकंड, ठीक है ना। फिर 1 मिनट में कितने सेकंड होते हैं? 1 मिनट में 60 सेकंड। तो आपका जो है हार्ट रेट इक्वल टू क्या हो जाएगा? हार्ट रेट इक्वल टू आपका हो जाएगा टाइम अपॉन 1 बीट, टाइम अपॉन कार्डियक साइकिल, टाइम अपॉन कार्डियक साइकिल, ठीक है। टाइम कितना है? 60 सेकंड। कार्डियक साइकिल का समय कितना है? 8 सेकंड, 0.8 सेकंड। कार्डियक साइकिल का समय कितना है? 0.8 सेकंड। भाई कार्डियक साइकिल का समय कितना था? कार्डियक साइकिल टाइम कितना था? 0.8 सेकंड, ठीक है ना। तो पॉइंट ऐसे काट दो, 0 पर हो जाएगा, ठीक है। और 8 से इसको भाग दे दो तो क्या हो जाएगा? 8 सत्ते 56 और 8 पंचे 40, 75 बीट पर मिनट, 75 बीट पर मिनट। मतलब हार्ट रेट अगर बात की जाए तो 75 1 मिनट में कितनी बीट हो जाती है? 75 बार हृदय धड़कता है। 1 मिनट में एक एवरेज होता है 72 से 75 बार मान लीजिए। तो 1 मिनट में हृदय की धड़कन कितनी होती है? 72 से 75 बार। मापने का यंत्र क्या होता है? रेडियो टेलीमेट्री, रेडियो टेलीमेट्री मापने का यंत्र होता है। और 1 मिनट में हृदय जो है 72 से 75 बार धड़कता है। कहीं पर भी क्वेश्चन आ जाता है तो आप इसी को टिक कर दीजिए, ठीक है ना। तो आपका जो है हार्ट बीट कंप्लीट हो गया है। अब आगे हम बात करेंगे कार्डियक साइकिल की। अभी तक आप अभी देख रहे थे कार्डियक साइकिल, हृदय चक्र, इसको क्या बोलते हैं हिंदी में? हृदय चक्र। हिंदी में क्या कहते हैं? हृदय चक्र, ठीक है ना। कार्डियक साइकिल या हृदय चक्र, ठीक है। अभी हम हार्ट बता रहे थे तो आपको उसमें बार बार हम कार्डियक साइकिल का नाम ले रहे थे, तो आपको पता होना चाहिए कि कार्डियक साइकिल क्या होता है। जैसा कि हमने थोड़ा बताया भी था कि आपका जो हृदय में पूरा जो चक्र एक लगता है 0.8 सेकंड में पूरा होता है, वही आपका कार्डियक साइकिल कहलाता है। लेकिन अगर हम बात करें कार्डियक साइकिल की जो है, अगर हम इसकी एक छोटी सी परिभाषा बताएं तो क्या हम कह सकते हैं? कंप्लीट सिस्टोल, कंप्लीट सिस्टोल, complete systole and complete diastole, complete systole and complete diastole process known as cardiac cycle। कंप्लीट सिस्टोल और कंप्लीट डायस्टोल कार्डियक प्रोसेस नोन एज कार्डियक साइकिल, या इसको हिंदी में लिख सकते हैं हम पूर्ण संकुचन और पूर्ण शिथिलन, पूर्ण संकुचन और पूर्ण शिथिलन, पूर्ण संकुचन और पूर्ण शिथिलन की प्रक्रिया।
हृदय चक्र कहलाती है, हृदय चक्र कहलाती है। ठीक है ना। पूर्ण संकुचन और पूर्ण शिथिलन की प्रक्रिया हृदय चक्र कहलाती है। इसका समय कितना होता है? 0.8 सेकेंड, 0.8 सेकेंड समय होता है। ठीक है ना, 0.8 सेकेंड का समय होता है। अब जैसे पूर्ण संकुचन और पूर्ण शिथिलन, मान लो जैसे कि हमने बताया भी था आपको कि यह आपका कुछ इस तरीके का हार्ट होता है और जो ऊपर का भाग होता है वो आरटीएम होता है। क्या होता है? आरटीएम। और नीचे का भाग क्या होता है? वेंट्रिकल, वेंट्रिकल। ठीक है ना, ऊपर का भाग क्या होता है? आरटीएम होता है और नीचे का भाग क्या होता है? वेंट्रिकल होता है। ऊपर का भाग क्या होता है? आरटीएम और नीचे का भाग क्या होता है? वेंट्रिकल। ठीक है, तो जब आरटीएम आपका संकुचित होता है और जब आरटीएम आपका क्या होगा? संकुचित होगा और वेंट्रिकल मतलब दोनों साथ में जब होंगे, ठीक है ना, तो ये आपका सिस्टोलिक हो गया। संकुचन, सिस्टोल का मतलब क्या होता है? संकुचन। संकुचन का मतलब क्या है? जैसे ये रिलैक्स है और ये जो क्या हुआ? संकुचित हो गया और फिर रिलैक्स हो गया, संकुचित हुआ फिर रिलैक्स हो गया। तो पूर्ण संकुचन और पूर्ण शिथिलन की प्रक्रिया मतलब एक बार कॉन्ट्रैक्ट हो और फिर रिलैक्स हो, इसकी जो प्रक्रिया क्या होती है वही कार्डियक साइकिल कहलाती है। ठीक है, इसका समय क्या होता है? 0.8 सेकंड समय होता है। और कैसे होता है ये आप देख लीजिए कि किस प्रकार से आप कार्डियक साइकिल का समय होता है। तो इसमें एक आप चित्र बना लीजिए कुछ इस तरीके से। तो ये जो आपका होता है इसका समय होता है 0.1 सेकेंड, 0.1 सेकेंड। 0.1 सेकेंड में जो होता है वो आरटीएम सिस्टोल होता है। आरटीएम और 0.3 सेकेंड में वेंट्रिकल सिस्टोल होता है। 0.3 सेकेंड में वेंट्रिकल सिस्टोल होता है और 0.4 सेकेंड में कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल, कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल। ठीक है ना, मतलब 0.1 सेकेंड में क्या होगा? आरटीएम सिस्टोल होगा। 0.1 सेकेंड में क्या होगा? आरटीएम सिस्टोल होगा। आरटीएम कौन सा भाग होता है? ऊपर वाला हमने बताया भी था। और 0.3 सेकेंड में वेंट्रिकल सिस्टोल होगा, जो नीचे का भाग होता है उसमें उसको संकुचित होने में कितना टाइम लगेगा? 0.3 सेकेंड में। और जो कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल मतलब कंप्लीट हृदय है उसको जो रिलैक्स होने में कितना समय लगेगा? 0.4 सेकेंड। 0.4 सेकेंड नोट कर लीजिए। आरटीएम सिस्टोल का समय 0.1 सेकेंड, वेंट्रिकल सिस्टोल का समय 0.3 सेकेंड और कार्डियक डायस्टोल का समय, कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल का समय 0.4 सेकेंड। यही होता है आपका हृदय चक्र। इसी तरीके से आपका एक चक्र बनता है। पहले आरटीएम सिस्टोल हुआ, फिर वेंट्रिकल नीचे वाला पार्ट सिस्टोल हुआ। पहले क्या हुआ? आरटीएम, पहले ऊपर का पार्ट सिस्टोल हुआ, फिर नीचे वाला पार्ट संकुचित हुआ, सिस्टोल हुआ और बाद में कंप्लीट कार्डियक जो रिलैक्स हो जाता है तो उसका जो समय होता है वही 0.8 सेकंड होता है। इसी को हृदय चक्र भी कहते हैं। आप लिख सकते, कहीं पर भी क्वेश्चन आ जाए कि पूर्ण संकुचन और पूर्ण शिथिलन की प्रक्रिया कहलाती है तो आप टिक कर दीजिए कार्डियक साइकिल कहलाती है। ठीक है ना, या आपको समझ में आया होगा और आप इसे नोट कर लीजिए। धन्यवाद।